जब अंधेरी है मेरे को सर घुमा वापिस से बिस्तर तक पड़ गया। I scream until I'm numb. Now with the summer skies you're gone. There's nothing I can do or say to get to you. Now So I don't let's go and see you later guys. Bye. यो हाय व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक अगेन टू डिट इंसान व्लॉग्स। तो आज का हमारा रियलिटी ऑफ रूट्स का 24th एपिसोड। आज के इस एपिसोड में तुम्हारा भाई क्या बोलते रनिंग करने वाला है और कुछ थोड़ी नसीहत भी होंगी हदीस की, और क्या बोलते मेरे को मालूम मैं अभी भी इतना परफेक्ट नहीं है, क्योंकि मेरे को जो चीज़ छोड़ना था वो तो छूट रही नहीं, कम हो गई, मगर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा कम हो गई, जो कि इंशाल्लाह मैं छोड़ दूंगा अभी कुछ टाइम में। तो कुछ टेंशन की बात नहीं है। मेरे को मालूम कौन कौन देख रहे हैं व्लॉग, तो चिल्ला रहे भी होंगे मेरे ऊपर, हंस रहे भी होंगे, तो मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ का। तो कोई बात नहीं भाई, लेट्स बिगिन दी व्लॉग। सो अभी हम थोड़ा एक शॉर्ट रन लेते, थोड़ा बॉडी को गर्म करते, फिर उसके बाद इंटरेस्टिंग बातें करेंगे अपन। सो लेट्स गो, लेट्स बिगिन। भाई अगर मैं सच बोलूँ तो पहले लगता था फ़िटनेस सिर्फ बॉडी के लिए, बॉडी दिखाने के लिए होती है, मगर ऐसा नहीं है। लेकिन अब समझ में आ रहा अपने को कि फ़िटनेस का मतलब सीढ़ी चढ़ते वक्त सांस फूलना, जो कि मेरे से हो रहा, मगर पहले जितना होता था, मतलब पहले जितना एकदम हाँफता था वो तो नहीं हो रहा अब अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैं जो चीज़ का मेरे को एडिक्शन था वो मैंने हद से ज़्यादा एक्सेसिवली कम कर दिया, तो जो कि अच्छी बात है। और मतलब मेरी नमाज़ें भी अल्हम्दुलिल्लाह हो रही, मगर पूरी नहीं हो पा रही। फजर की मिस हो जा रही, मगर कंसिस्टेंसी तो आई मेरे को नमाज़ में भी फ़िलहाल, क्योंकि पहले तो उतनी भी नहीं थी। पहले लगता अगर नमाज़ छूट रही तो पहले ख़्याल भी नहीं आता था साला। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह अब हो रही नमाज़, फजर की ख़ज़ा आ रही, तो कोई नहीं, उसको भी अपन कवर कर लेंगे। अब मैं जो चीज़ का एडिक्शन है मेरे को, इंशाल्लाह वो धीरे करके ख़त्म कर दूँगा। मैं आज कोशिश ये करूँगा कि आज से ख़त्म कर दूँ मैं, तो बस इतना ही चाहिए। आज रनिंग स्टार्ट करने से पहले एक हदीस याद आई मेरे को, जो कि है मतलब मैं जो भी है, मतलब मैं जो बोल रहा हूँ सब चीज़ें, मतलब मेरे को एकदम से एक साथ कैसा बोलूँ मैं, मेरे को है ना मैं जो भी चीज़ें कर रहा हूँ ना, ये मतलब थोड़ा मतलब घर पे आके मतलब थोड़ी इसकी घर पे मैं थोड़ा उसका स्क्रिप्ट लिखता हूँ मैं, मतलब मैं क्या बोलूँगा, वहाँ गए बाद मैं कौन सी नसीहत करूँगा आपको चीज़, तो मैं थोड़ा देखता हूँ, स्क्रिप्ट देखता हूँ, फिर आके यहाँ पे मैं बोलता हूँ, शो करता हूँ मैं। क्योंकि मैं जब रनिंग करते वक्त है ना, मतलब इतनी चीज़ें ध्यान में आती नहीं मेरे, तो मैं ऐसा थोड़ा ध्यान में रखते हुए थोड़ा स्क्रिप्ट को उसको थोड़ा एग्जैजुरेट कर करके बोलता हूँ मैं यहाँ पे। और मैं ये सोचता हूँ कि मैं मेरा जो टोन है मैं भी वो अच्छे तरीके से रखूँ यहाँ पे, जो कि थोड़ा गौटी ना लगे, गौटी लैंग्वेज में ना लगे। फिर भी मैं जितना खुश करता हूँ तो हो ही जाता उतना, तो कोई बात नहीं। तो मेरे को आज रनिंग स्टार्ट करने से पहले एक हदीस याद आई। अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए कि तुम में से कोई ये तमन्ना ना करे कि उसकी मौत जल्दी आए। सही अल बुखारी में हदीस है ये। और भाई जब इंसान अपनी सेहत का ख़याल नहीं रखता तो धीरे धीरे वो ख़ुद अपनी ज़िंदगी छोटी करने लगता। मेरे को मालूम मेरे से भी हो रही है अभी फ़िलहाल ये गलती, और ये सबसे हो रही। जो ये देख रहे मतलब दो लोगों को बोलूँगा मैं, समझ तो जाएंगे हो। कोई नहीं, पूरा देखो भाई, पूरा व्लॉग देखो ना, मिस नहीं करना। तो धीरे धीरे वो ख़ुद की अपनी ज़िंदगी छोटी करने लगते। तो मैं तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ मेरी जो चीज़ बोल ही देता मैं आज व्लॉग में, सब कुछ मालूम पड़ गया अब। तो भाई मेरे को है ना सिगरेट की आदत है, ठीक है, सिगरेट का एडिक्शन है मेरे को। पहले मेरे से होती थी 10 सिगरेट, 15 सिगरेट, नहीं 15 भी बहुत बोल दिया, नहीं 15 हाँ, पहले एकदम जब शुरू में स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ, तो 15 सिगरेट होती थी, फिर कम होते होते फिर 10 पे आया मैं, कम भी नहीं बोलेंगे, फिर भी ज़्यादा ही थी दिन में से। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारा भाई आया 2-3 पे, अब क्या उसको भी छोड़ दूंगा मैं। हाथ भी दर्द कर रहा, तो उसको क्या अब
हल्लो लो करके उसको भी छोड़ देंगे अपन, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैं बोल रहा था ये, तो धीरे धीरे वो खुद ही अपनी ज़िंदगी छोटी करने लगते जो कि मेरे से भी हो रहा। फिर भी अपन ने अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोल लाए अपनी लाइफ में थोड़ा। तो पहले ऐसा जी रहे थे एकदम जानवर के ऐसा। मेरे को मालूम मेरे से बहुत सारी गलतियाँ हुई अभी भी, मगर मैं उसको रिकवर करने की कोशिश में अभी फ़िलहाल। इसलिए मैं अब सोच रहा कि जितनी अल्लाह ताला ने लाइफ दी ना भाई, उसको हेल्दी भी रखूँगा अब मैं इंशाल्लाह। था मैं जब सिगरेट पी रहा था ना, तो मेरे होता है ना, मतलब अभी जब मैं रिसेंटली मैंने रमज़ान में छोड़ दिया था सिगरेट, जो कि मेरे को पहले थे वेप के एडिक्शन, ई सिगरेट्स की। अब पूरा तो बोल ही देता मैं, अब क्या बचा, अब सबको तो मालूम पड़ गया, घर में भी, दोस्तों के घर में भी सबको मालूम पड़ गया, तो कोई बात नहीं। अब मेरे को एडिक्शन थी ई सिगरेट की, वो भी पड़ी थी दोस्तों की वजह से असल में। तो अब वो जब हाथ में नहीं रहती वो चीज़, तो मेरे को निकोटीन का एडिक्शन बोलेंगे उसको एक्चुअली में। तो वेप का ऐसा सीन हुआ, वेप हाथ में रहता नहीं था। अपन जाते थे कॉलेज में जब कॉलेज में जाता था मैं, तो कॉलेज जाते टाइम क्या बोलते, अब लगता था वेप, ई सिगरेट लगती थी अपने हाथ में, अब वो तो रहती नहीं थी। तो मैं क्या हुआ, मैं बहुत कोशिश कर अपने आप को रोकने की, मगर मैं रोक नहीं पाया। तो मैंने कर ली एक, फिर जब वहाँ से एक चालू हुई, फिर दिन की 3 हुई, फिर दिन की 6 हुई, फिर दिन की 10 पे आई, फिर दिन की 11, 12, 15 पे आ गया, ऐसा मैं अटक गया। तो जहाँ से मैं सिगरेट भी लेता था ना, तो मेरे को वो भी बताते थे तू इतनी क्यों पी रहा। अब मैं जाता था पीने को एक, अब जब एक जाता था पीने को, तो वहाँ पे हो जाती 2। बहुत मुश्किल था बाबा, बहुत मुश्किल से कम किया मैंने। मेरे होठा भी देखो आई थिंक पिंक हो रहे हल्लू, तो अच्छी बात है। तो अभी तक अगर मैं वैसे रखता था 10, 11, 12, तो मेरे होठा तो अभी तक पूरे काले हो जाते थे, सब कुछ समझ में आता था। तो भाई पहले क्या होता था जब मैं रन स्टार्ट करता था ना, मतलब मैं जब रनिंग करता था ना, एकदम शुरू में जब मेरा फर्स्ट डे था। वैसे तो मैं अभी रनिंग में थोड़ा अभी भी मतलब कंसिस्टेंट नहीं हुई, क्योंकि कुछ काम वाम आए थे घर के, तो टाइम पे हो नहीं पाता। और सुबह तो तुमको मालूम होने से रही अपनी, क्योंकि रात में थोड़ी बहुत एडिटिंग चलती है अपनी शॉर्ट्स की, यूट्यूब शॉर्ट्स की अपलोड करना है, तो चलते रहता। तो जब रनिंग को स्टार्ट करा ना, तो पहले मिनट तुम्हारे भाई की बॉडी बोलती थी बस भैया रहने दे, आज घर चले जा। अब तो अब ऐसा नहीं होता। अब क्या होता कि अब दिमाग मानता नहीं ना तुम्हारे भाई का दिमाग अब नहीं मानता, क्योंकि कंफर्ट जोन से अब कैसा है, अब एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गए अपने, तो एग्ज़ाम घर ख़त्म हो गए, तो घर पे क्या है, बस मैं पढ़े रहता था। पहले रील्स स्क्रॉल करता था, इसको रील्स भेज रहा, उसको रील्स भेज रहा, दिन भर सो रहा, बस एड़े गया ऐसा बस। तो क्या है, अब मालूम क्या, तो अब मैं जब कंटेंट क्रिएशन लाइफ में जब घुसा ना मेरी, तो अब क्या हो रहा, वीडियो एडिटिंग करना है 20-20 मिनट की, कभी कभी तो 30-45 मिनट तक पहुंच जाती कभी कभी कुछ वीडियोस। तो उसको बहुत सारा काटना पड़ता मेरे को, तो जब जाके 15 मिनट की बनती, 12 मिनट की बनती, तो ऐसा है। क्योंकि यूट्यूब शॉर्ट्स भी डालना है, रात में कभी कभी देरी भी हो जाती वीडियोस डालने में। तो लेकिन तो कहाँ थे अपन, तो अब है ना दिमाग नहीं मानता, क्योंकि हर बार है ना कंफर्ट जोन चूज़ करेंगे ना भाई, तो बॉडी असल में ना तुम्हारी वीक होनी चालू हो जाती, पैरा दुख रहे। अभी हफ्ते भर पहले भी क्या हो रहा था मेरे साथ, मैं जब लेटे रह रहा आधा घंटा, तो मैं वीडियो एडिट करते बैठा था मेरी, मैं क्या कर रहा, मैं गया एकदम से उठ गया मैं, जब अंधेरी है मेरे को सारू घुमा वापस से बिस्तर पर पड़ गया क्या बोलना बाप। आज रनिंग करते वक्त एक अजीब चीज़ हुई। अब उन लोग क्या करते कि जब है ना, अपन लोग क्या करते, जब फ़ोन की जब बैटरी 20% होती ना, तो टेंशन आ जाता है भाई चलो चार्जिंग पे लगाना है जल्दी फ़ोन को। लेकिन ना खुद की एनर्जी 2% पे चल रही रहती, उसकी टेंशन नहीं लेते भाई लोग क्या बोलना। और है ना रोड पे भागते वक्त एकदम मस्त सा सनसेट दिख रहा, और उस मोमेंट पे एक बात याद आई, सनसेट भी बहुत मस्त चल रहा वैसे भी, और उस मोमेंट पे एक बात दिमाग में याद आई कि लाइफ भी है ना एकदम सनसेट की ऐसी है
क्योंकि धीरे धीरे भी टाइम निकलता ही रहता। मेरे को है ना बहुत जल्दी ये बात रियलाइज़ हुई, बोल के मैं थोड़ा जल्दी जल्दी एक्शन लेना चालू करा। मेरे ना एकदम परफेक्ट टाइमिंग है मेरे वास्ते। मैं जब थोड़ा मतलब ख़ुद को जब सीरियस लिया ना, वो अलग बात, पढ़ाई में नहीं हो पा रहा मैं सीरियस, मेरे को पता नहीं क्यों हो रहा है ऐसा। पढ़ाई में तो अभी तक फ़िलहाल पढ़े तो ऐसा लग रहा खड्डे में यारी मेरी। तो कोई नहीं भाई, धीरे धीरे ना टाइम निकल रहा, इसीलिए जब तक बॉडी चल रही ना तब तक खुद पे मेहनत कर लेना चाहिए भाई। पहले क्या होता था कि दिन भर तुम ऑयली खाना खा रहे, कोल्ड ड्रिंक, लेट नाइट जागना। हाँ, लेट नाइट जागने का तो मैं बोल सकता कि मेरे पास रीज़न है लेट नाइट जागने का, तो कोई नहीं। मगर हाँ, मैंने कुछ चीज़ें कंट्रोल में रखी। मतलब मेरी जो मैं बाहर की जो चीज़ें खाता था, बर्गर हो गया, शवरमा हो गया, होता महीने में 2 से 3 बार हो जाता बस, ज़्यादा तो रोज़ रोज़ नहीं चलता। अल्हम्दुलिल्लाह खुद को अपन कंट्रोल में रख रहे। तो लेकिन है ना, जब मैं रनिंग नहीं कर रहा था ना, तो रनिंग के बिना ना एकदम से थकान होना चालू करी मेरे को। तो मेरे को तब समझ में आया बॉडी भाई मेंटेनेंस मांग रही तुम्हारी। तो इज्जत से तुम्हारा भाई लाइन पे आ गया। हाँ, और एक भाई बात, अब बस रनिंग करते वक्त है ना कि कैलोरीज नहीं जलती और तुम्हारे जो नेगेटिव थॉट्स है वो भी ख़त्म होते, गुस्सा कम होता, स्ट्रेस कम होता और कॉन्फिडेंस है ना ऑटोमेटिकली ना हाई होता तुम्हारा। इसीलिए ना मतलब मेरा जो भी मोटिवेशन है, मैं जो भी थोड़ी अभी डिसिप्लिन लाइफ में आ गया, तो इसके वजह से ना मैं कंटेंट क्रिएशन में टिके हुआ है अभी तक। मेरे रोज़ वीडियो अपलोड हो रहे, रोज़ बन रहे। हाँ, अपलोडेशन में कभी कभी मसला हो जाता, मगर मेरे रोज़ वीडियो अपलोड्स हो रहे। और भाई शाम का रनिंग एकदम इमोशनल होता, क्योंकि पूरा दिन आदमी दूसरों के लिए जीता, लेकिन ये 30 मिनट सिर्फ खुद के लिए होते। कभी कभी रन करते वक्त लोग देखते, कोई हंसते, कोई इग्नोर करते, लेकिन सच बताओ जब रिज़ल्ट आएगा ना तब वहीं पूछेंगे भाई कैसे किया। आज रनिंग के बीच में रुक के आसमान देखा और दिल से बस एक दुआ निकली, या अल्लाह जब तक ज़िंदगी दे सेहत और सुकून के साथ देना, क्योंकि हॉस्पिटल में बिस्तर पे पड़ा इंसान ही सेहत की असली वैल्यू समझता। आज एक बात पक्की कर ली, चाहे मूड ऑफ हो, चाहे बॉडी टायर्ड हो, शाम का रन मिस नहीं, क्योंकि मोटिवेशन 2 दिन रहता, डिसिप्लिन पूरी लाइफ। अच्छा भाई, आज का रन यहीं फिनिश करते। पसीना फुल निकला, लेग्स पेन भी हो रहे, लेकिन दिल एकदम हल्का लग रहा। और अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो ना, तो एक बात याद रखना, बॉडी को इग्नोर मत करो, क्योंकि पैसा दोबारा आ सकता है, टाइम दोबारा आ सकता, लेकिन हेल्थ एक बार गई ना तो ज़िंदगी का मज़ा भी साथ ले जाती। अल्लाह हम सबको तंदुरुस्ती और लंबी नेक ज़िंदगी दे, आमीन। चलो कल फिर मिलते सेम शाम और एक नए रन के साथ। सो लेट्स गो एंड सी यू देयर गाइस, बाय। सो गाइस, आई होप यू फाइनली एंजॉयड दिस वीडियो। तो हम निकलते भाई हमारे राइड के ब्लॉग पे। सो लेट्स बिगिन द राइड ब्लॉग। सो लेट्स गो एंड सी यू देयर गाइस। सो लेट्स गो भाई, निकलते भाई घर के लिए। बहुत ही बोर हो रहा, फिर भी तुम्हारा भाई मान रहा नहीं भगाते हुए। ये ऑटो वाला से बहुत ही चिड़ा। अरे ऑटो वाला क्या कर रहा? अरे बहुत ही नमूने रहते हैं यार, ये क्या बोल रहा है इनको यार। अच्छा तुम्हारा भाई थोड़ा मोटिवेटेड था, इनके वैसे सालों के वैसे दिमाग को ताप हो जाता है। अरे क्या बोल रहा है, तो कोई नहीं भाई, ज़्यादा झगड़ने का नहीं किसी भी, ठंडे दिमाग से चलने का, ज़्यादा टेंशन लेने की, ज़्यादा बदमाशी नहीं करने की। नहीं तो सामने वाला ज़रा भारी रहा तो ज़रा बदमाशी की ऐसी की तैसी हो जाती फिर अपनी। मुझे वो वही कैसा कटा मार रहे हैं भाई। तुम लोग बोल रहे होंगे कि ये पोट्टा इतना कटा मारता है, कुछ होता क्यों नहीं उसको? तो भाई हम क्या करते, हमारे साथ भी प्रोटेक्शन रहता। हमें ना गाड़ी भगाने से पहले, चलाने से पहले दुआ पड़ लेता, तो वैसा हम प्रोटेक्ट रहते हैं। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, मस्त चलते बनने का। वो अलग बात, मैं ऐसा भगा रहा, भगाते टाइम भी ब्रेका बहुत कम है गाड़ी की, बहुत ज़्यादा कम है गाड़ी की ब्रेका।
ब्रिक्स भी टाइट करना है असल में। शाम का नज़ारा बहुत ही मस्त रहता है यार, क्या बोलना, एक सुबह का और एक शाम का, सनराइज़ एक सनसेट का। सो गाइस, कैसा लगा आपको ये व्लॉग, कमेंट में ज़रूर बताना। और अपना ऑनेस्ट रिव्यू तो भाई कि मैं कैसा कर रहा हूँ, मेरी कन्वर्सेशन स्किल्स मतलब मेरी पहले कहाँ कैसी थी और अब कैसी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी मतलब अल्लाह का शुक्र है, मेरी कन्वर्सेशन स्किल इतनी बेकार थी पहले, मेरे को बोलना भी नहीं आता था अच्छे से कैमरे के सामने। इवन मैं कोशिश करता गया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी कन्वर्सेशन स्किल मेरी बहुत बेटर हो गई। इंशाल्लाह और आगे भी जाके मैं बेटर करूँगा मेरी कन्वर्सेशन स्किल्स। और अपनी वीडियो क्वालिटी और वीडियो एडिटिंग जो भी है, मतलब पहले कैसी थी आप लोग देखूँगा और अब कैसी है, एकदम अच्छी हो चुकी है। सो गाइस, आई होप यू फाइनली एंजॉयड दिस व्लॉग। तो कमेंट में ज़रूर बताना ही कैसा लगा आपको ये व्लॉग। तो गाइस सब्सक्राइब करो, कमेंट करो दबा के, और लाइक करो जितना हो सके। सो गाइस, मिलते हैं हम आपको कल के नेक्स्ट रियलिटी ऑफ रोड्स पे। सो लेट्स गो एंड सी यू लेटर गाइस, बाय।